ਜਾ ਫ੍ਰੀ ਮੈਡੀਕਲ ਚੈੱਕਅਪ ਕੈਂਪ ਅਤੇ 24 ਮਾ ਖੋਂਦਾਨ ਕੈਂਪ ਲਗਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਆਰੀਆ ਸਕੂਲ ਬॉयਜ਼ ਨਾਪਾ ਵਿਖੇ ਜਿਦੇ ਵਿੱਚ 40 ਤੋਂ 50 ਦੇ ਕਰੀਬ ਫ੍ਰੀ ਯੂਨਿਟ ਖੋਂਦਾਨ ਹੋ ਚੁਕਿਆ ਹੈ ਅਜੇ ਤੱਕ ਅਤੇ ओपीडी ਦੇ ਵਿੱਚ 250 ਦੇ ਕਰੀਬ ਮੈਂਬਰ ਆ ਚੁਕੇ ਨੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇੱਕ ਵਾਰ ਸਾਰੇ ਦਾਨੀ ਸジナ ਦਾ ਸਾਥ ਦੇਣ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ ਸਾਡੇ ਸੁਮਾਨ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਵਿਰਾਜਮਾਨ ਨੇ ਇਹ ਕੈਂਪ ਸਾਰੇ ਪ੍ਰਤਾਪ ਚੰਨਾ ਘੁੱਟਾ ਜੀ ਦੇ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਸਮਰਪਿਤ ਹੈ ਮਾਨਸੂਨ ਨੂੰ ਉਤਾਰ ਦੇਣਾ ਵੱਲੋਂ ਨਾਪਾਰ ਦੇ ਸਮਾਜਿਕ ਰੂਪ ਦੇ ਸਹਿਯੋਗ ਦੇ ਨਾਮ There <laughs> बहुत बहुत धन्यवाद करती है मैनेजिंग डायरेक्टर कलरा जी, जी एक भेट देखिए संस्था सम्मान चिन्ह देंगे है ना तो बहुत बहुत तन्वाद संमान किता जा रहे हैं साथी संस्था बल्लो है ना तो बहुत बहुत तन्वाद व्रत तुम्हारी दीदी जी जो साथी इस प्रोग्राम के आगे थी और पूरी dedication discipline determination के साथ ये तो exemplary है it is my good luck that today i was स्पेशलीन्वाइटेड बाय अवर वाइस चेयरमैन श्री सुनील गुप्ता जी उन्होंने मुझे कहा कि मैडम आप जरूर आना और मैं ये मानती हूँ कि अगर मैं ना आती ना तो एक बड़ा द, बहुत बड़ा धार्मिक अनुष्ठान मैं खो देती ये जो आज काम हो रहा है ना ये धर्म से भी ऊपर है ये अध्यात्म में आता है दिस इज इन्वॉल्व इन स्पिरिचुअलिज्म जब इंसानियत को हम जो है वो भगवत स्वरूप दे देते हैं ना कि जो यहाँ के लोगों की सेवा हो रही है वो वाकई भगवत प्राप्ति के लिए बहुत कुछ हो रहा है और इससे बड़ा काम तो मुझे लगता है कि इतना अच्छा कैंप जो लगाया है लोगों की इतनी सेवा हो रही है फ्री टेस्ट फ्री कंसल्टेशन फ्री दवाइयों का देना तो ये बहुत बड़ी बात है अपने सबसे बड़ी बात है कि ये बच्चे इतना बिजी है अपनी अपनी लाइफ में इतने अच्छे बिजनेस मैन है किसी के पास कोई कमी नहीं है अपना टाइम देना फिर रिसोर्सेज से कुछ भी इकट्ठा करना फिर एक प्लानिंग करना फिर उस प्लानिंग को एग्जीक्यूट करना तो ये तो बहुत बहुत बड़ा बड़ा जो काम कर रहे हैं मेरे पास तो ऐसे शब्द ही नहीं है कि मैं आपके काम की सराहना कर सकूं या इसको बयान कर सकूं। और मैं तो यही चाहूंगी डेट इन द टाइम्स टू कम मे दिस यूनिट फ्लरिश डे एंड नाइट और अकेला नाभा में पंजाब में भारत में ही नाम ना हो ये तो एक इंटरनेशनल लेवल पे एक ऐसी संस्था बन जाए जिसकी पहचान जो है इन बच्चों के द्वारा संसार में करवाई जाए और मेरे ख्याल से भगवत प्राप्ति का ये पहला ही नियम है ये समझो भगवान की पूजा ही है जो हम कर रहे हैं पे तो मैंने भाई साहब से रिक्वेस्ट की थी कि मैं दो शब्द कहना चाहूँगी और मुझे प्लीज टाइम दीजिए तो आई एम वेरी थैंकफुल टू यू दैट आई गॉट द चांस टू हियर विद यू फॉर सम टाइम एंड आई रियली फील ब्लेस्ड टू बी विद यू थैंक यू